You need to say with me, I believe in myself. I believe in myself. Just say, I believe in myself. I can, I will right now. I can and I will right now. I can, I will right now. Isn't it? So let's get started. What we need to do, we need to clear the C exams. Now, in process of that, we need to clear our questions first. We are, candidate is 927, 28-9, part, okay, day one. Now, let's directly move to the question. I'm in hurry to solve the questions still. How do you proceed to check the misappropriation of the cash in a trading question? A very good question is that how do you proceed to check misappropriation of the cash in a trading case? It's a very difficult task, I must say. If you are in practical life, if you talk about how you will track the cash, that is very much impractical to track. Okay, let's apne baat karte answers ka. Steps to check misappropriation of the cash. Trading is a chain of a business process of buying, taking delivery of goods bought, making proper arrangement for their storage and issuing them on sale. अब trading होता क्या है? Trading मतलब आपने goods की खरीदा, goods delivery लिया, goods को proper arrangement किया, storage किया, issuing them on the sale, मतलब खरीदा उसके बीच का जो हुआ फिर उसको बेच दिया, है कि नहीं? बात बराबर है, एकदम बराबर है. The function of audit in this background is to ensure that there is no leakage of goods or cash. Also, that the goods that are purchased have been received and are of the type dealt in by the firm. The prices are normally and the goods have been duly accounted for. कहने का मतलब simple सा है कि जो भी हमने गुड्स इन द बैकग्राउंड, इट इज इंश्योर दैट देयर इज नो लीकेज ऑफ गुड्स. जैसे ही मैंने गुड्स खरीदा, ये बॉक्सेस है सपोज करिए, ये जैसे गुड्स हमारे पास आए, ये मेरी एंटिटी है, तो ये खरीदना है फिर यहाँ से बेचना है. सो दिस इज ऑल अबाउट द ट्रेडिंग. यहाँ से माल खरीदो, माल को प्रॉपरली रिसीव करो, उसकी बिल्स चेक करो, प्रॉपर अकाउंट फिजिकल फॉर्म गुड्स है या नहीं है, अच्छे कंडीशन में है या नहीं है, तो फिर उसके यहाँ पे रिटेलर खड़ा होगा, फिर बिल पेमेंट रिलीज करो. और इसको क्या करना है, इसको फिर अपने कुछ पैकेजिंग कर लो, मार्केटिंग कर लो, फिर इसको क्या करो, सेल. फॉर उड़ गया माल, बिक गया. दिस इज ऑल अबाउट द ट्रेडिंग कंपनीज डज और डूइंग. The function of audit in the background is to ensure that there is no leakage of the goods. Audit का function ये है कि ये ensure करके बता दे कि goods का कोई leakage नहीं है और cash का. Also that the goods that are purchased have been received. जो खरीदा था वो मिल गया क्या? जी मिल गया. And the type dealt by the firm. The prices are normally and the goods have been duly accounted for. Prices be normally accounted and dealt for at that. It is therefore the duty of the auditor to ensure that in the trading establishment, the accounts of which he is called upon to audit, this accounts ka audit karne aaya hai, has devised the system of internal control as the same against the losses that may arise from the foregoings. Some of the methods that through which cash may be misappropriated include kis methods se ka record karna bhul jao ya janbujh ke. कैशियर को रिकॉर्डिंग मत करो, ठीक है? पहला बात है कि कैश एसेट को, दूसरा कैशियर को, तीसरा टीमिंग लेडी इनका पैसा लेके यूज करो, दूसरे का उनमें डाल दो. कैजुअल रिसीट ऑफ द मिसलिनियस नेचर, कैजुअल रिसीट ऑफ मिसलिनियस नेचर नॉट एंटर्ड एंड द सेल प्रोसीजर्स ऑफ फुल्ली रिटन एसेट्स नॉट रिकॉर्डेड. ओके, नाउ द पॉइंट इज दैट फर्स्ट वन इज सम ऑफ द ओमिशन कैश रिसीट. कुछ चीजें हम रिकॉर्ड करना भूल जाते हैं, जिसमें से ये सेल की रिकॉर्डिंग हो गई, टीमिंग एंड लीडिंग में दूसरे का रिकॉर्ड दूसरे में कर ली. रिकॉर्डिंग ऑफ द लेस अमाउंट देन द एक्चुअली रिसीव, रिकॉर्डिंग ऑफ द लेस अमाउंट देन एक्चुअली रिसीव, जो मिला है उससे कम रिकॉर्ड कर रहे हैं. तो ये भी एक पहली बात तो भूल गए, दूसरी बात की जो मिला उसे कम रिसोर्ट किए, तीसरी बात रिकॉर्डिंग ऑफ मोर अमाउंट देन द एक्चुअली एक्सटेंड.
रिकॉर्डिंग ऑफ द मोर अमाउंट देन एक्चुअली एक्सपेंड, जो खर्चे की बात हो रही है, अभी तक इनकम की बात हो रही है, अब एक्सपेंस की बात हो रही है, जब एक्सपेंस की बात होगी तो खर्चे की बात होगी मतलब कि खर्चा आपने ज्यादा दिखाया, बिल फॉर्जरी वाउचर इशू कर दिए या फिर बड़े बिल को दिखा के पेमेंट कर दिया ज्यादा जो कि है ही नहीं, या इन्फ्लेटेड बिल है आपके पास, ठीक है। इंटेंशनल एरर इन टोटलिंग, जानबूझ के टोटलिंग गलत करके पेमेंट ज्यादा दिखा दिया, फिर पेमेंट ज्यादा रिसीव कर लिए, ठीक है। विद द व्यू टू चेक मिसअप्रोप्रिएशन ऑफ कैश, द एग्जिस्टेंस ऑफ द इंटरनल चेक सिस्टम इज क्वाइट एसेंशियल, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपका इंटरनल कंट्रोल सही नहीं है तो एज एन ऑडिटर और एज अ मैनेजमेंट यू कैन नॉट डू एनीथिंग। सर्टेनिंग द एग्जिस्टेंस ऑफ द सिस्टम ऑफ कैश रिसीट एंड डिसबर्समेंट, सर्टेन करो कैश जो रिसीव करेगा एग्जिस्टेंस ऑफ द सिस्टम प्रॉपरली उसको एसेस करो। चेकिंग ऑफ द कैश रिसीट विद द काउंटर फॉइल के साथ कैश रिसीट को चेक करो। चेकिंग द डेट ऑफ व्हिच द रिसीट इज बीइंग एंटर्ड एंड कैसीनो कैश मेमो इशू हुआ। वेरीफाई कैश सेल्स विद कार्बन कॉपीज, कैश सेल जो हुआ है वो बुक्स में उसी हिसाब से रिकॉर्ड हुआ है, टीमिंग लेडिंग के इफेक्ट को नेग्लिजिबल करने के लिए किया गया है। चेक रिसीट ऑफ कैश फ्रॉम द कस्टमर, बस यही बात है।